डॉक्टर साहब मेरे बेटे को खांसी और बलगम आती है, चावल नहीं छोड़ता, क्या करें? जितने बच्चों को खांसी आती है, एक तो उसको लौंग की भाप दो और दूसरे नंबर पे एक दवाई खांसी की खुद बनाओ। और अल्हम्दुलिल्लाह हमने ये लोगों को बताई, लोगों ने बहुत बनाई। 5 चीज़ें हैं, 10 छुहारे लो, 10 बादाम लो, 1 चम्मच हल्दी का लो और 2 चम्मच गुड़ लो, और 5वीं चीज़ पानी है। पानी के अंदर डाल के इसको ग्राइंड करके इसका शेक बना लो और इसको चूल्हे पे रख के इतना पकाओ कि 1 गिलास जो है वो पौना रह जाए। इसको ठंडा करो, हर 2-2 घंटे बाद 1 चम्मच मुंह में डाल के चूसो, ये खांसी का बेहतरीन इलाज है।